मिस्टर हरिनंदन जी, आप प्लीज़ एक मिनट समय निकालिए और बात कर लीजिए। किसी अर्जेंट कॉल होगा हरिनंदन जी, आप समय निकाल कर बहुत देर से बज रहा, प्लीज़ आप कॉल को रिसीव कर लीजिए। जहाँ पे होंगे हरिनंदन जी, आप जल्दी कॉल रिसीव कर लीजिए। प्लीज़ जल्दी कॉल रिसीव कर लीजिए, बहुत देर से आपका कॉल बज रहा है। आपका मम्मी बहुत देर से आपको कॉल कर रहा है हरिनंदन जी। आप प्लीज़ मम्मी का कॉल रिसीव कर लीजिए, बहुत देर से आपको कॉल बज रहा है। आप जहाँ पे समय निकालिए और बात कर लीजिए।